नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड-19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है 011-239-78046। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए। आज हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने पूरे देश में जनता कर्फ्यू के लिए
का नाम दिया था और आज हमारा पूरा शहर और हम घर वाले आज पूरा दिन घर पर ही रहे हैं और जो एक कोरोना वायरस से लड़ने के लिए एक नई शुरुआत है और इससे जैसा भी हमारा जिला प्रशासन या हमारी सरकार हमें आदेश देगी हम प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ हैं और जिला प्रशासन के साथ हैं जी। हाँ जी, उसके कारण हम मोदी जी के कहने पर आज जो डॉक्टर्स हैं जो सारे सेवाओं में लगे हुए हैं उनके सम्मान के लिए हम ताली और थाली बजा रहे हैं। देश को जैसे कि आपको सबको पता है कि यूनिटी एक स्ट्रेंथ, हम लोग एकजुट होकर जब इकट्ठे होकर ये ध्वनि प्रोड्यूस करेंगे तो इससे एक ऐसी वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगी जो कि एक हमारे में पॉजिटिव साइन लाएगी। उससे हमारे जैसे मोदी जी ने बोला है, हम मोदी जी के पूरे अनुशासन का पालन करेंगे और एकजुट होकर ये शुरुआत की है और आगे भी ये शुरुआत उनके साथ करेंगे। धन्यवाद। हमारे देश के लगभग प्रत्येक घर ने कोरोना सेनानियों का जिस तरह से धन्यवाद करा है वो वाकई में काबिले तारीफ था। वो हकदार भी हैं इस चीज़ के, क्योंकि इतनी सीरियस बीमारी के बीच में वो लोग एक आम आदमी के लिए अपनी जान पे खेल के उसकी रक्षा के लिए काम कर रहे हैं। तो मैं भी उन सबको तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। और शाम 5 बजे जिस प्रकार मोदी जी ने हमें बताया था कि शाम 5 बजे सेवा में लगे सभी कर्मियों के लिए हम तालियां बजाकर शुक्रिया करेंगे, उसी प्रकार आज हमने शाम 5 बजे तालियां, ढोल, नगाड़े बजाकर हमारी सेवा में लगे हुए सभी आपात कर्मचारियों को धन्यवाद किया और हम आशा करते हैं कि ये वैश्विक महामारी जल्द से जल्द खत्म हो जाए।